आपको एक है ना अमेजिंग बात बताता हूँ ना, जैसे आप कभी उबासी लेने लग जाते हो तो क्या लोग बाग हंसने लग जाते हैं, यार क्या उबासी लेने लग जाते हैं ना। तो मैं बताऊँ ना, जैसे लोग बाग आपकी जैसे आपका मजाक नहीं उड़ाते, आपकी उबासी का जैसे है ना, वो क्या होता है, जैसे उबासी एक ऐसी चीज़ है कि आप जैसे है ना ले रहे हो सोने से पहले ना, लेकिन अगर उसको कोई देखेगा ना तो उसको भी उबासी आने लग जाएगी है ना। तो ये एक बहुत खतरनाक अमेजिंग इफेक्ट है ना, फर्क है ना, जो कि लोगों पर तुरंत पड़ता है ना। तो इसका आप एक बार ज़रूर प्रैक्टिकल करके देखिए।